तो फ्रेंड आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना ये कौन से बतख हैं, आप लोग ने देखे हैं कि नहीं। हमने तो भाई पहली बार देखा है चिड़ियाघर में। और वो है अहमद भाई का शरत, ये रहा। ये देखो खड़ा है, ये निशानी है इसके पैर की चोट। यही पैर की चोट निशानी है कि अहमद भाई का सारस है, क्योंकि इसी चोट की वजह से घायल था। तब अहमद भाई ने इसका इलाज करवाया था उठाकर के रोड से, और उन्होंने अपने साथ दोस्ती बनाई थी तभी से।